আপনার নাম? আমার নাম বলাই সর্দার। কোথা থেকে এসেছেন? আমি বেহালা থেকে এসেছি। স্যার আপনার প্রবলেম কি আছে? আমার প্রবলেম ঘাড়ের স্পন্ডিলোসিস। আপনি কি এখানটা জানলেন কিভাবে যেখানটা? এখানটা আমি ইউটিউবে দেখেছি, এই জন্য আমি এসেছি। আচ্ছা, আপনি মেডিসিন নিয়েছেন আগে? আগে নিয়েছি মেডিসিন, তা আমার কোনো কিছু হয়নি প্রবলেম, তাই জন্য আমি দেখে এখানে এসেছি। আপনার কতদিনের প্রবলেম আছে? আর বছর 3 প্রবলেম আছে এটা। इधर देखो इस तरफ वो नहीं जा रहे ना, ठीक इस तरफ वो नहीं जा रहे, ठीक है ऊपर देखो, ठीक है नीचे आपका लेफ्ट साइड पूरा नहीं जा रहा है ना, नहीं ठीक है इस तरफ देखो, घुमाओ, ठीक है घुमाओ, इतना है ना, और नहीं जा दर्द हो रहा है आपको? हाँ ठीक है, दर्द हो रहा है? हो रहा है? ठीक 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 फिर देखिए दर्द हो रहा तो बताने का है? दर्द हो रहा है? इस तरफ दर्द हो रहा है? ठीक है रिलैक्स, रिलैक्स, ठीक है रिलैक्स, रिलैक्स, कुछ आवाज आया? हाँ। नीचे ऊपर नीचे ठीक है ऊपर देख लीजिए आप, ठीक है नीचे ऊपर नीचे लेफ्ट साइड देख लीजिए आप पूरा, वेरी गुड इस तरफ, ठीक है देखो फ्री हो गया पूरा, पीछे देख सकते हैं? हाँ? देख सकते हैं? फ्री हो गया इस तरफ इस तरफ देखो पूरा ठीक पीछे है। फ्री हो गया, फ्री हो गया। ठीक है आप थोड़ा देखो इस तरफ घुमा के, वेरी गुड इस तरफ, ठीक है ऊपर नीचे, ठीक है कितने दिन से ये प्रॉब्लम आपको? 3 साल से मेडिसिन खा रहे हैं अभी? खा रहे थे। हाँ ठीक है, प्रॉब्लम था आपको? 3 বছর। अच्छा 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 मेडिसिन खा रहे हैं अभी? মেডিসিন খাচ্ছিলাম, हाँ তা আমাকে এখানে দেখে ইউটিউবে अच्छा डॉक्टर क्या बताया आपको? ডক্টর बोला था, বলতে এখানে এসো সুস্থ হয়ে যাবে। ठीक दादा अभी ये- इसको जरूरत है आपको? না না ये चाहिए? নেই ये पहना चाहते हैं अभी आप? নেই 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 ठीक है